आज जो मौसम है ना काफ़ी अच्छा है और बहुत अच्छा है। और मैक्स जो है आज हमारा मैक्स को हमने छोड़ दिया। चल रास्ते से साइड पे हो जा, साइड पे हो जा, चल चल, नहीं उल्टा नहीं होना आगे से। आपको मैंने बहुत इसको अच्छी सी मैंने ट्रेनिंग देनी है, बट अभी आप लोगों को मौसम का जो है विज़िट करवा देता हूँ। ये देखिए जी ज़बरदस्त मौसम हमारे जो ये सामने देखे पानी वगैरह आ चुका है। और हमारा मौसम इस तरह है ना कि बादल बादल, गंदम जो है आज गंदम की बिल्कुल छुट्टी हो गई है। गंदम की छुट्टी इसलिए हुई है कि बारिश इतनी ज़्यादा हुई थी ना दोस्तों कि गंदम की हमें छुट्टी करनी पड़ गई है, ठीक है। और बाकी जो आप लोगों को बताऊं कि हमारा बछड़ा जो है काफ़ी इसके अंदर नीचे खड़ा है, चिकड़ के अंदर। वाइट वाला भी, ये अपनी गैया भी, सारी की सारी चीज़ें चिकड़ के अंदर खड़ी है। और इंशाल्लाह इनकी जगह जो है खुश करवाऊँगा। और बाकी अरसलान इधर आओ, वो मैक्स का वो संगल लो, वो सामने इस दरख्त के नीचे पड़ा है, संगल उधर से ले आओ। और उस जगह पे मैक्स की जो जगह है ना, मैक्स को उधर बांधो। चलो जाओ जाओ, शाबाश, बांध लो मैक्स को, बांध दो उधर ही। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक और बात भी बताने वाला हूँ कि आज मेरे हैं कितने काम, 3 4 5 काम हैं। कौन कौन से काम हैं आप लोगों को बताऊँ। सबसे पहले जो काम है मेरा, ये गैया की जगह खुश करनी है। और दूसरे नंबर पे काम जो है, आज मैंने दोस्तों बकर भी जाना है। और इसको मैंने रश्के वाले को कॉल भी की हुई है। इंशाल्लाह रश्के वाला बहुत जल्द आने वाला है। जैसे रश्के वाला आएगा तो फ्रिज हमने इधर से घर से मैंने फ्रिज लोड करना है और उसके बाद लेके जाना है बकर से और फ्रिज लोड करके ले आना है, ताकि इस फ्रिज की थोड़ी सी ख़राबी थी। तो गर्मियों का सीज़न था तो बहुत मसला बनता, मैंने कहा घर के लिए फ्रिज बहुत अच्छे वाला होना चाहिए। तो देखते हैं अरसलान जल्दी बांधे। और बाकी रश्के वाला भी इंशाल्लाह जल्द पहुँच जाएगा। जैसे दोस्तों रश्के वाला पहुंचेगा तो हम फ्रिज भी लोड कर लेंगे। देखते हैं कि रश्के वाला आता है कि नहीं। रश्के वाला भी दोस्तों पहुंच चुका है और अभी रश्के वाला से करता हूं विज़िट। देखता हूं दरवाज़ा खोल के, ये सामने जी, वाह जी वाह, अस्सलाम वालेकुम। आ गए हो, किस टाइम आए? हैं हुणे आए, क्यों? अच्छा दोस्तों फ्रिज लेके जाना था। ये हमारा अपना रश्के और ये भाई भी है। अस्सलाम वालेकुम, ख्याल है, खैर चंगा बात है। अच्छा फ्रिज अंदर लेके जाएंगे, किधर से लोड कर लेंगे? जैसे अंदर लेके जाना पड़ेगा ना जी। अच्छा दोस्तों अभी अंदर लेके जाते हैं, फ्रिज लोड करके फिर आप लोगों को मिलते हैं। अच्छा दोस्तों ये फ्रिज जो है हमने क्या कहते हैं लोड कर लिए, ठीक है। और ये रस्सी वगैरह जो है दोस्त लगा रहे, रस्सी लगाने के बाद फिर हम लोग बखर रवाना हो जाएंगे, ताकि ये जो फ्रिज है हमारे लिए ये चेंज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, ताकि गर्मी का ये सीज़न था। और उसके बाद हमने इसलिए ये चेंज कर रहा हूँ, ठीक है। और बट ये बेल्ट जो है ये भी हमने चेंज करवाना है। और अरसलान जो है ये भी हमने चेंज करवाना है, ठीक है। उम्मीद तो है कि अरसलान हमारा चेंज हो जाएगा, अरसलान जैसा लड़का हमें मिल जाएगा। ना मिले तो आप लोगों ने दुआ करनी है कि हमें मिल जाए। और फ्रिज भी ऐसा मिल जाए जैसे ये नौसत है, इसको मैं इसलिए घर से निकाल रहा हूँ, नौसत है, ठीक है। इंशाल्लाह मज़ीद और लेके आएंगे और बखर हमारी मुलाकात होगी अभी। अच्छा दोस्तों ये हम लोग अभी बखर में पहुँच चुके, हमारा अपना ये मुसाफिर खाना आ चुका है। और उसके बाद कौन सी शॉप पे पहुंच चुके हैं, तैर इलेक्ट्रिशियन की शॉप पे हम पहुंच चुके हैं। और अभी ये वाला फ्रिज जो है ये हमने लोड करके ले जाना है। ये फ्रिज बिल्कुल न्यू है, इतना ज़्यादा नहीं है। मेरे दोस्त के घर जा रहा था तो उसने कहा मैंने देना है आपको, तो मैंने कहा कोई बात नहीं। और वो हमने दे दिए, वो इधर शॉप पे रहेगा इंशाल्लाह 2-3 दिन तक। ये हमारा भाई है, ये बेच देगा, ठीक है। क्लियर हो गया, बेचेगा कि नहीं? नहीं सर ये ज़बरदस्ती ले रहा है। अच्छा हाँ और भाई ज़बरदस्ती नहीं ले रहा है, ऐसे ही मुझे लग रहा है कि हमें फुद्दू बना रहा है। इसी वजह से ना मैं की बातों में आया खड़ा हूँ। मैं वीडियो के बाद ही क्लियर करूँगा, वीडियो के सामने तो मैं नहीं बता सकता किस वजह से मैं फ्रिज। अच्छा भाई मेरी अपनी 5 एकड़ ज़मीन है, ठीक है, वो इसके ना करवा दे तो फिर हमें फ्रिज दे दे, ठीक है, ठीक है। नहीं वो मैंने नहीं लेना, मैं किसी और बात में आया खड़ा। अच्छा चलो कोई बात नहीं, जो भी डिमांड करते हैं हम पूरी करेंगे। अभी तो इसके पास आ चुके हैं 2000 भाई निकाहा है मुझे 2000 रुपये। अच्छा रिजवान भाई निकाहा है। ये ऐसे करता रहता है 2000 रुपये ये वो, तो आप लोगों ने कोई गलत बात नहीं समझनी, ठीक है। ये हमारा भाई है और बहुत अच्छा भाई है। और ये वाला जो फ्रिज है हम लोग ये लोड करेंगे यहाँ, वो वाला शिफ्ट करेंगे यहाँ। और उसके बाद हम ऐसा करेंगे कि फिर थोड़ी देर में गपशप लगाएंगे, फिर हम चलेंगे।
अच्छा ये दोस्तों अभी फाइनली हम लोग फ्रिज लेके वापस आ चुके हैं घर पे, और अभी हम उधर जहाँ वहाँ जाके घर जो है शिफ्ट कर देते हैं जहाँ इसका बोर्ड है, और वहाँ रहेगा इंशाल्लाह। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, अभी फ्रिज लेके मैं वापस घर आ चुका हूँ, और अभी मैंने नाश्ता भी नहीं किया, बहुत ज़्यादा भूख लगी है। तो अभी घर में बनी हुई पड़ी थी सेवइयाँ, अगर आप लोगों ने सेवइयाँ खानी है तो आ जाए। सद बिस्मिल्लाह, मैं तो खा रहा हूँ। सेवइयाँ बहुत ज़बरदस्त हैं, मुझे तो बहुत अच्छी लगती हैं। अगर आप लोगों ने खानी है तो आ जाए, बिस्मिल्लाह। ओए की थी गई ये थले अपना जाली साड़ करती ने। मैं अपने सैटअप दे विच हुण आ चुका हाँ, तो मैं आके ना सैटअप दे विच आऊँ तो जो मॉल लिखा के ना मेरे ये रिकॉर्ड है उसके पे करी है। अंडे अंडे भी दी पे हैं, पता नहीं अंडे कितने हैं, इतने पता नहीं कितने अंडे हैं। अंडे इतना पता नहीं अंडे दी पे कि नहीं, यही दे था खोल के चले देते हैं। खैर मत बच्चे निकले पाए देख इनसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिखा है काशे के कोना लिखा अच्छा। खैर हाँ जी, इन 5 अंडे 4-5 अंडे पैन इन भी ठीक हो गया। तो इन 5-4 अंडे पैन, इन भी कोई 4-5 अंडे पे ही हाल की करता इन्हें दूध देते हैं। चलो गुड हो गया जी, इंजॉय करो, मस्ती करो जी। दाना पानी ने खत्म थी पे, दाना भी ना बड़ी नहीं है, कबूतरों को दाना तले सटे नहीं, तले पिए दाना कबूतर सटे नहीं है। तोता ना खाना खत्म किया पे, बाकी तितर रही थकी लेगी, तितर गायब थी उड़ गई, पता नहीं तितर कि गया। देखा तितर को बोली नहीं है, देखा तितर सारा गया कि दे आखिरकार ये तो निकला कि में और की में गई और कि दे गया। ठीक है हूँ तितर गया सब देख के सब बोली नहीं है। देखा तितर कि दे गए यार, ये बताए ओए हो ओए हो ओए हो ओए हो ओए हो ओए हो मल्लन निश्ता पूजी उठा ही रहा था कबूतर के नाल बता रहा था। डरता है नहीं ना यार, देख तो क्या डरता डर नहीं ना। मैं कई गल मैं वहाँ तक कहना स्नान बिरा बार आया करते कि भाई मतलब डर देते और स्नान पिछाड़ में डरते थे तुम पिछाड़ो डरते भी इन्होंने बात की दाना। ठीक है दाना खत्म के बाद बात टाइम थी गए रात ही। ठीक है क्योंकि मतलब काफ़ी शाम थी चुकी है। तो मैं आया अपने परिंदे दे विच, मैं परिंदे शिंदे जेड़े मेरे सारा मैं अपना तसल्ली नाल देख के बंद कर गिना। मैनू एक चीज़ देखने बड़ा दिल करदा पे, बस ये मेरे बैठे को मैं बड़ा शौक से देता मैं बैठे चले बैठे रहा। तो हूँ ये देख सो बटेरे ये सारे के सारे सिस्टम अपना बड़ा खुश मिजाज और बड़े खुश बड़े रहिंदे पे। ये बहुत ज़्यादा खुश रहिंदा पे, सारे खुश रहिंदे पे। दाना पानी सारा इन्हां दा फिलहाल फिट पी। तो हूँ मैं करंदा पिया ये आला बल्ब बंद कराने तो बाद हूँ तो इनसे इजाज़त इंशाल्लाह मिलसी दोस्तों नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए हाफिज़, गुड बाय।